आज हम अपने लैम्बोर्गिनी से टोयोटा सुप्रा को कार को लेने जा रहे। इस कार को हमने स्पेशली जापान से इंपोर्ट करवा के लेके आए इधर। चलो फिर जाके देखते हैं। इधर पहले हमारा टोयोटा सुप्रा लगा है। सुप्रा को पहले हम निकाल लेते हैं इधर से, एयरपोर्ट से निकाल के फिर तुम्हारे को दिखाते हैं कि कार को लेने के लिए मेरा घर चला गया ब्रो। इस कार के लिए घर के मेरा चड्डी भी भाई चला गया। मेरे भैया का चड्डी बेच के इस सुप्रा को लेके आ जा रहा हूँ। ये टोयोटा सुप्रा व्हाइट कलर का होने वाला है। चलो फिर इसका रिव्यू देख लेते हैं पूरा। वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना छोटा भाई समझ के।